श्रीमान संजय सिंह। धन्यवाद मैडम। आज स्पेशल मेंशन के माध्यम से मैं एक महत्वपूर्ण विषय सदन और देश के सामने लाना चाहता हूं। चालक हमारे राष्ट्रीय परिवहन तंत्र की रीढ़ है, जो प्रतिदिन अपनी सेवाओं के माध्यम से राष्ट्र की अर्थव्यवस्था में अमूल्य योगदान प्रदान कर रहे हैं। किंतु आज यह समुदाय आर्थिक संकट, पुलिस एवं परिवहन अधिकारियों द्वारा किए जा रहे शोषण तथा मानसिक एवं शारीरिक उत्पीड़न जैसी अनेक चुनौतियों का सामना कर रहा है। पिछले कुछ वर्षों में इन चालकों ने बार बार शांतिपूर्ण प्रदर्शनों एवं ज्ञापनों के माध्यम से अपनी समस्याओं को उजागर करने का प्रयास किया है, किंतु अब तक उनका कोई अस्थायी एवं समुचित समाधान। अतः मैं सरकार से आग्रह करता हूं कि एक राष्ट्रीय चालक आयोग का गठन किया जाए तथा सभी राज्यों में चालक कल्याण बोर्डों की स्थापना सुनिश्चित की जाए। यह आयोग न केवल व्यावसायिक वाहनों के चालकों की शिकायतों की निष्पक्ष सुनवाई करेगा और उनके अधिकारों की रक्षा करेगा, बल्कि केंद्र एवं राज्य सरकारों के मध्य समुचित समन्वय स्थापित कर उनके कल्याण हेतु एक व्यापक एवं ठोस कार्य योजना भी तैयार करेगा। इसके अतिरिक्त मेरा अनुरोध है कि चालकों को बीमा, चिकित्सा सहायता तथा दुर्घटना मुआवजा जैसी कल्याणकारी योजनाओं के अंतर्गत संगठित रूप से जोड़ा जाए। शोषण से संबंधित शिकायतों की जांच हेतु एक स्वतंत्र तंत्र स्थापित किया जाए तथा हेल्पलाइन एवं एक राष्ट्रीय पोर्टल बनाकर इस वर्ग को समयबद्ध सहायता सुनिश्चित कराई जाए। विशेष रूप से व्यावसायिक वाहनों के महिला चालकों एवं ऑटो चालकों की विशिष्ट परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए एक समावेशी नीति का निर्माण किया जाए। धन्यवाद।